तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक हो गया तुम सबका नज़र वीडियो के साथ। तो आगे ब्रांड न्यू वीडियो 3.3 के न्यू अपडेट लेकर। ये आज तक वन ऑफ द बेस्ट प्लेन की एनिमेशन है। तो ऐसी और वीडियो के जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके लाजमी बताना ये वीडियो अच्छी लगी या नहीं। तो यार जहाँ जहाँ मैं मार्क कर रहा हूँ यहीं बड़े इवेंट और छोटे इवेंट हैं। तो यार ये दो जो हैं, एक तो नोवो के पास है और दूसरा जो है जहाँ वाटर सिटी थी जी, जो वाटर सिटी थी रोजोक के साथ, तो एक वहाँ पे एक इवेंट। तो यार बाहर से तो क्या ही कमाल इन्होंने इवेंट बनाया, अंदर चल के देखते हैं कि कैसा है इवेंट। तो ये मैं लैंड करता हूँ, गोल गोल पानी घूम रहा होता है, डर भी लग रहा होता है मरना जो यहाँ पे। तो यार जो ही लैंड होता हूँ ऊपर से तो क्या ही कमाल सिटी लग रही होती है। देखो आज तक का सबसे बड़ा इवेंट है पबजी मोबाइल का, कमाल का इवेंट है। तो यार जल्दी से नीचे चलते हैं और आपको दिखाता हूँ कि ये इवेंट कैसा है। तो यहाँ पे कैंपिंग की जगहें बहुत हैं, सुकून से आप कैंपिंग कर सकते हो। आपको आगे जाके दिखाऊंगा आप कैंपिंग कैसे कैसे कर सकते हो और कौन कौन सी जगहें हैं। तो इस इवेंट पे तो हैं, लेकिन जो इवेंट के बाहर हैं, जो कॉन्कर करना चाहते हैं उनके लिए भी बेस्ट। कॉन्कर करने के लिए सुकून से बंदे जो ही रश करेंगे सुकून से भागो। तो यार यहाँ पे एक मशीन होती है, मशीन को जो ही क्लिक करता हूँ तो यार यहाँ पानी के बुलबुले एक दूसरे के अंदर जाते हैं और यहाँ हमें मशीन देती है लेवल 3 का सामान। मशीन कह लो जो भी है, पानी का ये टब कह दो। ये लेवल 3 का सामान उठाने के बाद ये है मेन चीज़। तो यार यहाँ पे एक ग्लोब बना हुआ होता है, यहाँ मैं देखने आता हूँ अभी क्या है, कोई काम लगनी कोई काम नहीं होता इसका। तो बार मैं और आगे चला जाता हूँ। तो यार एक सिटी 3 डिफरेंट जगहों पे है सिटी है। तो यहाँ पे वेब शूटर की तरह एक और भी गन है, सिर्फ ये इवेंट के बाहर ही यूज़ कर सकते हो आप इवेंट के अंदर। तो यार यहाँ पे एक बॉक्स होगा जैसे हमें उधर इस इवेंट में मिला है, इसमें से आप लूट वगैरह सुकून से कर सकते हो। तो यार ये है मेन वेपन इस इवेंट का, जिससे आप टोर्नेडो बना सकते हो। और इसे जैसे ब्लेड वाली तलवार रही थी, हमला करते तो उसे ब्लेड बचाता था गोलियों से, इसका वो भी काम है। अब बाकी पता नहीं यहाँ पे तो ये काम कर रहा है, अब पता नहीं उसमें ओरिजिनल पबजी में कैसे करेगा या नहीं करेगा। तो यार यहाँ पे हमें लेवल 3 का लूट, बैकपैक और रिकॉल वगैरह हर चीज़ मिल जाता है। वैसे हमारे पास एक रिकॉल होता है, जब यहाँ से हम जिनी का इवेंट आया था जिनी से रिकॉल उठाते थे तो वो 2 रिकॉल हो जाते थे हमारे पास। इसी तरह यहाँ भी हमारे पास अब 2 रिकॉल हैं अगर हम यहाँ से रिकॉल उठाएंगे तो यार यहाँ मैं ऊपर से आपको दिखा रहा हूँ अभी सिटी देखो कितनी बड़ी है, ऊपर से भी बड़ी है और नीचे से भी बड़ी है। यहाँ ज़रा मैं पानी में फ्लोट कर रहा था, घूम फिर रहा था, देख रहा था कैसी है कैसी नहीं है। तो यहाँ पे ऊपर जो ही जाता हूँ तो एक ऑक्टोपस मेरे ऊपर कर देता है हमला, बिल्कुल मुझे 1 HP कर देता है। ये तो मैंने इस इवेंट का बेहतरीन हथियार उठा के इसको मार दिया है, बच गया हूँ मैं। तो यार ये भी एक कमाल की चीज़ की है इन्होंने, पिछले इवेंट में हमें पहले ही गैस कर दिया था अभी ऑक्टोपस वाला कोई चीज़ आएगी। तो यार यहाँ पे मुझे एक मिल जाती है न्यू व्हीकल। तो यार इसका काम ये है हमें ये उड़ा सकती है और इससे आप इवेंट से सुकून से बाहर चले जा सकते हो। और इसकी स्पीड भी अच्छी है, बस 80 किलोमीटर पर आवर की है शायद, हाँ ऐसे है इसकी स्पीड 90। ये जो आप इवेंट में होगे ना आप सुकून से इसका चला सकते हो, घुमा सकते हो इसको तेज़ रफ्तार में। लेकिन जब आप इवेंट से बाहर जाओगे तो इसकी रफ्तार कम हो जाएगी, 80 किलोमीटर पर आवर ऐसे ही रहेगी इसकी। इसको मैं घुमा के बाहर ले आता हूँ, देखो बाहर से भी कमाल का इवेंट लग रहा है। तो यार यहाँ पे आ जाते हैं, ये अब येलो हाउस की तरह आपको ऑप्शन आ रहा होगा, वहाँ पे आप जाओगे वहाँ आपको ऐसा टूटा फूटा शहर मिलेगा। तो यार यहाँ पे आप एक्टिव का ऑप्शन है, यहाँ से आप एक्टिव करोगे और वो जो सामने वाला जहाँ पानी आपको नज़र आ रहा है वो खुल जाएगा आपके लिए। जो ये खुलता है यहाँ से आप, ये है यहीं इसी चीज़ की मैं बात करते हैं, कैंपरों के लिए सबसे बेहतरीन जगह है, कैंपरों के लिए ख़ास तौर। तो यार यहाँ से आप दूसरी तरफ निकल आओगे तो यार यहाँ पे हमें 5-6 पज़ल हैं वो पूरे करने पड़ते हैं। उसके बाद ये सामने वाला दरवाज़ा खुल जाता है, कैंपर यहाँ सुकून से बैठ जाए, जो ही बंदा सामने पानी से आए उसको सुकून से मारते हैं। तो कैंपरों के लिए भी ये बेस्ट इवेंट होने वाला है, कॉन्कर करें जो कुछ चीज़ करें। तो यहाँ 3-4 पज़ल हैं, इनको मैं करता हूँ पूरा। फिर इसको पज़ल को पूरा करने के बाद तो सामने ये गेट खुल जाता है।
ये गेट खुलने के बाद इसके अंदर जो ये सामने पड़ा है इसके अंदर से लेवल 3 का सामान और लेवल 3 का सामान का तो पता नहीं, ग्रोजा वगैरह और MG वगैरह इसमें से निकलती रहती है। तो और ये जो सामने इसमें M4 या UMP SMG ओग वगैरह यहाँ से निकलती रहती हैं। तो यार आप सोच रहे हो कि हम ये सामने शीशा ये किससे है, तो यार ये हमें एग्ज़िट करने के लिए हम सीधा जोन के अंदर एग्ज़िट हो जाएंगे। जो ही आपके 4-5 बंदे रश कर यहाँ से एग्ज़िट हो जाओ, गुम हो जाओ यहाँ से। तो यार यहाँ पे सबसे आखिरी टोर्नेडो है, क्या कमाल का टोर्नेडो है। तो यार इसको पीछे से आपको दिखाता हूँ। बाकी इसमें पहले तो एंटर हो सकते थे लेकिन अब एंटर का ऑप्शन आ रहा है लेकिन एंटर नहीं हो सकते। बाकी जब ये अपडेट आएगी PUBG के अंदर देखो तब क्या होता है। ये आप 3 टोर्नेडो इस्तेमाल कर सकते हो, पूरे 3। तो सिर्फ इसमें सिर्फ 1 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। 1 मिनट में जहाँ ले जाना ले जाओ। बंदे भी सिर्फ 1 मिनट तक ही इसके अंदर घूम सकेंगे। तो यार आपको व्हीकल भी यहाँ पे फ्लोटिंग मिलेंगी, जो ही आप बैठोगे तब ये ज़मीन पे आएंगी। ये 60 सेकंड के बाद ये ख़त्म हो जाएगा। तो यार एंड में जाते जाते ये आपको ये ब्लू जो था आपको दिखाना, ये आपको गोलियों से भी बचाएगा और गोलियों से बचाने के बाद ये आप इसमें तैर भी सकोगे। तो यार आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो आखिरी दफ़ा आप इवेंट बाइट से देख लो कैसा लग रहा है आपको। ये जो है ना ये नवम में है, ये वाला इवेंट जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो यार आज के लिए इतना, जल्दी से जल्द चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके लाजम बताना वीडियो अच्छी लगी या नहीं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।